अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और मेरी आवाज़ को इग्नोर करिएगा क्योंकि आजकल आपको पता है मौसम सर्दियों वाला है तो सबकी तबीयत आगे पीछे चल रही है। सो इस चीज़ को छोड़ते हुए तो ये आपको जैसे कि दिख रहा है मेरे सामने एक पैकेट रखा है। तो ये एसएल बेसिक्स का प्रोडक्ट है जो कि मैंने तकरीबन 2 दिन पहले ऑर्डर करा था। आई थिंक सो 2 या 3 दिन पहले। बहुत अच्छी सर्विस है, बहुत जल्दी आ गया। तो ये मैंने एसएल बेसिक्स का मैंने ऑर्डर करा था एक प्रोडक्ट, तो मैंने सोचा क्यों ना अनबॉक्सिंग आपके साथ की जाए। आफ्टर अ वेरी लॉन्ग टाइम मैं किसी प्रोडक्ट को लेके वीडियो बना रही हूँ तो हम इसको अनबॉक्स आपके सामने करेंगे। मैंने अभी तक इसका पैकेज खोला नहीं है। तो ये देखिए यहाँ पर कितना बड़ा पैकेट है और इसमें इतना बॉक्स है। सो अब हम इसको अनबॉक्स करते हैं। सो हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट क्लिप में। सो गाइस मैं वापस आ गई और ये पैकेट आपके सामने ऐसे ही रखा है। और अब ये रही सीज़र, बहुत छोटी है। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी आवाज़ आ रही हो। तो ये रही सीज़र और पैकेज आप लोगों के सामने रखा है। तो अब मैं इसको कट करूँगी और फिर आपको दिखाऊँगी अंदर से क्या निकलता है। मैं भी एक्साइटेड हूँ। ये पैकेज मुझे तकरीबन दिन में 3 बजे मिला था, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं रिकॉर्ड करूँ। तो आप इसको अनबॉक्स करते हैं। ओह हाँ, पहले मैं आपको एक चीज़ दिखा देती हूँ कि जो है इसके प्राइस। होप सो कि आपको नज़र आ जाए। एक मिनट, किधर लिखे थे किधर। जी, तो ये रहे इसके प्राइस। तो 1350 पता नहीं मैं कैसा बोलूँ, बट ये रहे इसके प्राइस 1350। तो ये इतने का नहीं है, मतलब 200 इसके डिलीवरी चार्जेस हैं और जो बचते हैं वो जो है प्रोडक्ट के प्राइस हैं। बाकी 50 रुपये TCS वालों के भी होते हैं। तो आप लोग ध्यान में रखिएगा कि आपके 1400 आपको उसका इतने का प्रोडक्ट ये पड़ेगा। तो चलिए टाइम ज़ाया कि बगैर हम इसको जो है अनबॉक्स करते हैं। बड़ा मुश्किल है भाई मुझसे ये जो है सीज़र से काम, ये सीज़र वाले काम होते नहीं हैं। मैं पहली दफ़ा ऐसे जो है कर रही हूँ। सो देखते हैं हो जाएगा। तो चलिए मैं इसको पूरा खोल के फिर मैं आपके सामने आती हूँ क्योंकि इसमें बहुत टाइम लग जाएगा। सो गाइस हियर इज़ माय प्रोडक्ट। मैं इतना हल्के क्यों बोल रही हूँ क्योंकि सर्दी है ना, आवाज़ बहुत गूंजती है तो मैं इसलिए इतना हल्के बोल रही हूँ। सो गाइस हियर इज़ माय प्रोडक्ट। ये मैंने ये देखी इसकी जो है पैकेजिंग है काफ़ी अच्छी है। बहुत मतलब बड़े तरीके से है तो आई लव इट। तो अब हम इसको, इसमें भी एक टेप लगा है तो हम इसको उतारेंगे टेप को और फिर अंदर आपको पता चलेगा मैंने कौन सा प्रोडक्ट मंगाया है, जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट है। आई थिंक सो सबको इसकी ज़रूरत पड़ती होगी क्योंकि किसी की भी परफेक्ट स्किन नहीं होती। आई थिंक सो काफ़ी लोगों की होती है जेनेटिकली, लेकिन आई थिंक 80% लोगों की नहीं होती। मे बी इफ़ आई एम रॉन्ग, हो सकता है मैं गलत हूँ, लेकिन ओह ये तो खोलने वाले काम मुझसे होते नहीं हैं, बट हो जाएगा। बड़ा टाइम लग रहा है, आई एम सॉरी, बट जैसे कैमरे के सामने खोलना बहुत मुश्किल होता है। ये खुलेगा कैसे मुझे पता नहीं है, बट देखते हैं। कैसे खुलेगा ये मुझे समझ नहीं आ रहा है, ये खुलेगा कैसे, बट ट्राई करते हैं। कहीं से तो खुलेगा ही। ओ खुल गया खुल गया।
सो गाइस, ये रहा मेरा प्रोडक्ट और ये देखिए ये मैंने एंटी एक्ने सीरम मंगाया था, ये आप लोगों को दिख रहा होगा। सो ये बॉक्स में से निकला है। सो आ क्लियरिफाइंग सोल्यूशन फॉर ब्लेमिश फ्री स्किन, और क्या कहते हैं, बहुत सारी चीज़ें लिखी हैं इसमें, इंग्रेडिएंट्स भी लिखे हुए हैं कि इसमें क्या क्या यूज़ हुआ है। सो यही रहा मेरा प्रोडक्ट जो कि मैंने ऑर्डर करा था। सर्विस बहुत क्विक थी, बहुत जल्दी मिला मुझे 4 डेज़ और 1 वीक का टाइम दिया गया था, लेकिन 4 डेज़ के भी अंदर आ गया ये। सो आई एम सो हैप्पी कि मुझे इतना वेट नहीं करना पड़ा। तो मैं ट्राई करूँगी और मैं आपको इसका रिव्यू दूँगी कि कैसा था, इसके रिज़ल्ट कितने अच्छे हैं कितने नहीं। सो